हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम। सो आज हम पढ़ेंगे हमारा नया टॉपिक दैट इज फिशरी बाय प्रोडक्ट्स। फिश दे आर वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि हियर इट इज यूज्ड एज अ फूड मटेरियल। फिश में जो है देयर इज प्रेजेंस ऑफ ह्यूज अमाउंट ऑफ प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, विटामिन ए, विटामिन डी, आयरन, कैल्शियम एंड मिनरल सॉल्ट इज ऑल्सो प्रेजेंट। सो जब हम बात करते हैं फिश की, इन 1 pound ऑफ फिश देर आर अबाउट 300 to 600 कैलोरीज आर प्रेजेंट एंड इट ऑल्सो डिपेंड अपॉन द ऑयल कंटेंट प्रेजेंट इन फिश। जो फिशेज अनसुटेबल होती हैं फॉर द कंजप्शन, इट इज डायरेक्टली डिस्कार्डेड ड्यूरिंग द प्रोसेसिंग। और ऐसे फिशेज का मार्केट वैल्यू जो है कम भी होता है। दैट इज व्हाई इट इज इम्पॉर्टेंट दैट रॉ मटेरियल ऑफ द फिशरी From them, some byproducts it is produced in industries. So there are number of byproducts which are obtained from the fishery, like the prawns, mussels, cephalopods, lobsters, and others also. Here, there are some of the parts of the fishes like the fins, scales, the chitinous parts, the shell, or you can see the bone. ये सारी चीजें जो हैं, they are non-edible part of the fishes. So here they are being used to manufacture fertilizer, lime, leather, gelatin and glue. There is commercial importance of the fishery byproducts like the fish meal, fish liver oil, fish body oil, fish manure, isinglass, fish glue, etc. So we are going to study some of the byproducts which are obtained from fishes in detail in this video. तो सबसे पहले बात करेंगे फिश मील के बारे में, विच इज प्रोड्यूस्ड इन चेन्नई, मुंबई, ओरिसा एंड वेस्ट बंगाल कोस्टल रीजन। सो फर्स्ट द फिश इट इज क्लीन, देन कुक्ड एंड ड्राइड, सो दैट हियर इट कैन बी यूज्ड एज अ फूड मटेरियल। एंड अनडीकम्पोज्ड फिश इट इज बीइंग यूज्ड। सो देयर आर नंबर ऑफ फिश विच आर यूज्ड एज फूड लाइक सार्डीन्स, मैकरेल्स, रिबन फिश, सिल्वर बेली, देन शार्क, rays. So all these fishes are used as a food, that is fish meal. Here kuch kuch fishes hoti hai which is very large in size, that is why it has been cut down, aur kuch kuch fishes hoti hai which are small in size, so it is used as a whole. Here from the fishes, here the oil is also extracted. So if whenever the oil it is extracted, there is boiling of the fish is going to take place in sufficient large quantity of water in a pot. And then here, because of the boiling process, the oil it is being extracted from it. Further, the cooked mass jo hai, here it has been pressed in the canvas or core bags in screws so that more and more pressing could take place and the removal of the water will take place. Aur jiske wajah se here a cake is going to produce which is dried in the sun, and this solid mass jo hai it has been packaged and then later it has been marketed. The waste which is produced by the fish, it is also used to give food for the poultry, to give food for the pigs and also as a food to the cattle also. Here particularly the fish remain, here it is used for chickens and other animal as it contains amino acids, proteins which is easily digested as when used as a food. Fish meal, it is also stored in airtight containers for a long period of time. Fish meal jo hai, it is composed of proteins, fats, minerals and water. Majorly it contains protein in a very large quantity. Besides all these content, fish also contains iron, calcium, phosphorus and some traces of vitamin A, D, B, K. Isiliye fish ko jo hai zyadatar as a food material use kiya jata hai. High quality fish meal जो है ज़्यादातर animal farms में पहुँचाई जाती हैं as a food, और जो low grade variety, जो low grade variety के fishes होते हैं, they are used as a fertilizer, as a manure in the plantation of the coffee, plantation of the tea and tobacco. So as a estimate किया जाता है that India produces in a year about 1.5 lakhs pound of fish meal. Here the small cottage industry, it is also manufactured so that the fish meal it could be produced. And here is tarike ke cottage industries mein jo hai, there is very here less requirement of the equipments. You can see cheap equipments are being required in these kinds of cottage industries. Next aata hai fish floor.
फिश फ्लोर जो है इट इज यूज फॉर ह्यूमन कंजप्शन और इट इज हैविंग अ सुपीरियर क्वालिटी फिश मील और ये काफी फाइन पाउडर्ड फॉर्म में होता है एंड इट इज प्रिपेयर्ड बाय अ लार्ज स्केल बाय द सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड. सो इस फिश फ्लोर में जो है हाई कंटेंट ऑफ प्रोटीन प्रेजेंट है और बहुत ही कम फैट प्रेजेंट है. सो इस फिश फ्लोर को जो है करीबन 10% फिश फ्लोर लिया जाता है एंड इट इज मिक्स्ड विद 90% ऑफ द व्हीट फ्लोर और इस तरीके से मिक्स करके इट इज बीन यूज्ड एज एन इंग्रेडिएंट इन द ब्रेड बिस्किट्स केक्स स्वीट्स सूप एंड इवन इन ग्रिल्स. ग्रिल्स का मतलब है जैसे कि ओट्स होता है लाइक दैट. हियर इट इज also having some good content of proteins for skin and infant and also it is used in ice creams and pharmaceutical industries because it is having a high nutrient content. Next aata hai liver oil. Fish liver also produces oil aur ye jo fish liver oil it is having a medicinal value since olden times aur is liver mein jo oil mein jo hai there is high amount of vitamin A D and C which is a natural source of vitamins. So ye liver oil jo hai it is obtained from the cod fish, from the halibut fish, from the tunas, sharks and the rays. Cod liver oil jo hai it is having a medicinal value because it can cure the diseases like the rickets, tuberculosis and also the xerophthalmia. Fish liver oil it has these composition, it has huge content of fats, proteins, water and vitamin A and D. So vitamin A and D jo hai it is going to vary from various fish to fish and it is also going to vary season to season. So कॉड लीवर ऑयल में जो है देर इज हाई कंटेंट ऑफ फैट बट पुअर कंटेंट ऑफ विटामिन ए. बट वेन वी टॉक अबाउट द शार्क लीवर इट हैज हाई कंटेंट ऑफ फैट एंड ऑल्सो हाइएस्ट अमाउंट ऑफ विटामिन ए इज ऑल्सो प्रेजेंट. So here when the fish it dies, so there are number of enzymes which are present inside the fish and outside the fish. So liver जो है it starts the रिएक्शन. लीवर में जो है जो भी एंजाइम्स प्रेजेंट है इट स्टार्ट्स अ रिएक्शन. सो जो भी प्रोटीनियशियस मैटर है फिश में और जो भी फैट है इट स्टार्ट्स टू गेट ब्रोकन डाउन जिसके वजह से फैटी एसिड्स प्रोड्यूस होंगे एंड ग्लिसरीन प्रोड्यूस होंगे जिसके वजह से ऑयल जो है इट इज गोइंग टू कन्वर्ट इन टू अ डार्कर कलर ड्यू टू द प्रोसेस ऑफ ऑक्सीडेशन. सो इसीलिए अगर गुड क्वालिटी ऑयल ऑब्टेन करना है सो एज द फिश इट इज कॉट हियर the removal of the oil it should be done soon as possible. So processing of the liver must be done soon as the fish it is caught. So is tarike se jo hai here further we will study there are some of the methods by which the oil it is extracted from the liver. So here you can see the liver of the fish. So sabse pehla method hum padhenge that is the boiling method. Pehle liver ko jo hai cut kiya jata hai into pieces mein fir usko boil kiya jata hai in about 85 to 90 degree celsius with sufficient amount of water aur fir usme se oil release hoga aur oil ko jo hai remove kar diya jata hai from the water surface और उसे जो है मेटालिक वेसल में कलेक्ट किया जाएगा. और ये जो मेथड है बॉइलिंग मेथड ये सबसे चीपेस्ट सस्ता मेथड है टू ऑब्टेन द ऑयल. सो ज़्यादातर फिशेज लाइक द कॉड फिशेज एंड सार्डिन फिशेज को यूज़ किया जाता है रिमूव किया जाता है लीवर सो दैट द ऑयल इट कुड बी ऑब्टेन. नेक्स्ट आता है स्टीमिंग मेथड. इन दिस मेथड द फ्रेश लीवर लोब्स ऑफ द फिश दे आर हीटेड विद यूजिंग स्टीम अंडर ग्रेट प्रेशर. सो इसके लिए जो है स्टीम किटली का यूज किया जाएगा और ऑटोमेटिक सेफ्टी वेल भी यूज किया जाता है ताकि प्रेशर को जो है कंट्रोल कर सके. सो प्रेशर जो होगा स्टीम का इट इज बिटवीन 80 to 90 डिग्री सेल्सियस और ऑयल जो है जैसे ही स्टीम की वजह से लिबरेट आउट होगा इसको जो है रिमूव किया जाता है बाय यूजिंग पाइप्स और पाइप्स के थ्रू ऑयल जो है एक्सट्रैक्टेड किया जाएगा एंड विल बी कलेक्टेड इनटू द वेसल और जो भी बचा कुचा लीवर का मैटर होगा उसको फर्दर सेंट्रीफ्यूगेशन किया जाता है फर्दर प्रोसेस में और इस तरीके से कंटिन्यूस प्रोसेस हियर इट इज डन एंड अ गुड क्वालिटी ऑयल इट इज बीन यील्ड आउट. नेक्स्ट मेथड आता है दैट इज फ्लोटिंग मेथड. इन दिस मेथड सबसे पहले लीवर को जो है पीसेज में कट किया जाएगा फिर उसको क्रश किया जाएगा. अब जो भी पल्प बचा है उसको डिहाइड्रेशन किया जाएगा बाय यूजिंग द सॉल्ट लाइक सोडियम सल्फेट जिसके वजह से एक्सेस ऑफ वाटर कंटेंट जो है एक्सेस ऑफ मॉइस्चर जो है वो रिमूव हो जाएगा एंड नाउ हियर द डिहाइड्रेशन विल टेक्स प्लेस बाय यूजिंग सम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट लाइक इथिलीन डाइक्लोराइड.
जिसके वजह से ऑयल जो है वो रिलीज आउट होना स्टार्ट हो जाएगा बाय द प्रोसेस ऑफ द डिस्टिलेशन। लेकिन ये प्रोसेस जो है इट इज अ कॉस्टली प्रोसेस, काफी महंगा प्रोसेस है। फोर्थ इज द एल्कली एंजाइम मेथड। यहाँ पर पहले तो हम फिश लीवर लेंगे एंड इट इज बीन ट्रीटेड विद द कॉस्टिक सोडा अबाउट 1-2%, या तो फिर इसको ट्रीट करेंगे सोडियम कार्बोनेट से और फिर लीवर को और सोडियम कार्बोनेट को जो कॉन्स्टेंटली स्टरिंग करते रहेंगे फॉर एन अबाउट एन आवर, एंड देन जो भी पल्प प्रोड्यूस होगा उसको सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में डाला जाता है जिसके हेल्प से द ऑयल इट इज गोइंग टू गेट सेपरेटेड। Now the next use which we are going to study is the icing glass. This is an icing glass जो कि एक प्योर जेलेटिनियस सब्सटेंस है जो कि फिश के एयर ब्लैडर से प्रोड्यूस होता है। एयर ब्लैडर इट हेल्प्स द फिश टू फ्लोट। सो सर्टेन फिशेज में एयर ब्लैडर जो है हेयर प्रेजेंट है जैसे कि परचेस सियानेंस एंड पॉलीनेमेंस। सो देर आर नंबर ऑफ फिशेज लाइक स्टर्जियन क्रैब्स कैट फिशेज कॉड हेक ड्रम्स फ्लैट फिशेज जहाँ से आइसिंग ग्लास को जो है एक्सट्रैक्ट किया जाता है। सो एयर ब्लैडर को सबसे पहले रिमूव किया जाएगा फिश से, फिर उसको वॉश किया जाएगा ताकि कोई भी ब्लड कंटेंट ना रहे, एंड आउटर लेयर जो इसको स्क्रेप आउट किया जाएगा, एंड ये जो इनर लेयर होगी इट इज़ बीन कट ओपन एंड देन इट इज़ वॉश्ड इन द कोल्ड वाटर एंड देन बीटन ऑन अ पीस ऑफ वुड टिल इट बिकम्स फ्लैट लाइक स्ट्रक्चर। फिर इसको ड्राई किया जाएगा सन में और उसके बाद इसको मार्केट में बेचा जाएगा। इट इज मार्केटेड। सो आइसिंग ग्लास जो है इट इज बीन यूज टू क्लियर द वाइन्स एंड द बियर्स। सो जो भी वाइन है बियर है सो उसमें कुछ इम्प्योरिटीज प्रेजेंट हो सकती हैं और जैसे ही हम इसमें आइसिंग ग्लास को डालेंगे सो हियर द आइसिंग ग्लास विल हेल्प टू सेटल डाउन ऑल द सस्पेंडेड मैटर इन जस्ट फ्यू आवर्स। और इस तरीके से लीकर जो है वो परफेक्टली ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। एंड हियर फर्दर इट इज ऑल्सो यूज टू मेक द जेलीज। आइसिंग ग्लास जो है इट इज ऑल्सो यूज टू प्रिपेयर सीमेंटिंग सब्सटेंसेस। और रशियन आइसिंग ग्लास जो है इट इज द बेस्ट क्वालिटी आइसिंग ग्लास एंड इट इज ऑल्सो यूज टू मार्केट एज लीफ पाइप एंड केक फॉर्म। इंडिया में जो है बेस्ट आइसिंग ग्लास ऑप्टेन किया जाता है फॉर सम ऑफ द फिशेज लाइक द परचेज एंड इंडियन सैल्मन। नाउ वी विल टॉक अबाउट द फिश ग्लू। फिश ग्लू जो है प्रिपेयर किया जाता है फ्रॉम द स्किन ऑफ द फिश फ्रॉम द फिन्स ऑफ द फिश एंड ऑल्सो फ्रॉम द बोन। तो पहले स्किन फिन और बोन्स को जो है वॉश किया जाएगा ग्राउंड किया जाएगा एंड देन इट इज कुक्ड इन स्टीम जैकेट वेसल फॉर अबाउट 6-10 आवर्स जिसके वजह से हियर फर्दर इट इज रिएक्टेड विद द एसिटिक एसिड और आगे जो है लिक्विड जो है सेपरेट हो जाएगा और एक तरीके से ग्लू फिश ग्लू का फॉर्मेशन होगा। और ये जो ग्लू है इट इज गोइंग टू बी यूज्ड एज एन एडहेसिव चिपकाने के लिए यूज किया जाता है फॉर बुक बाइंडिंग लेबल पेपर शूज बॉक्सेस फर्नीचर्स। द नेक्स्ट इज द मैन्योर फिश मैन्योर। फिश मैन्योर जो है इट इज यूज्ड इन मेनी प्लेसेस एंड ये जो है काफ़ी पॉपुलर भी है क्योंकि ये जो मैन्योर है इसमें हाई न्यूट्रिटिव कंटेंट प्रेजेंट है। सो वैसे देखा जाए तो देर आर थ्री काइंड्स ऑफ फिश मैन्योर थ्री टाइप्स ऑफ मैन्योर। पहला आता है फिश मैन्योर देन प्रॉन मैन्योर एंड देन द फिश गुआनो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फिश मैन्योर के बारे में। सो जो भी फिश जो हैं सूख जाती हैं ओके और द फिश विच इज़ नॉट यूज फॉर कंजम्पशन उसको जो है ड्राई किया जाता है सन में या तो फिर सन बीच में इसको ड्राई करेंगे। और हियर वेन एवर देर इज एन अबंडेंट सप्लाई ऑफ फिश एंड जो कि फिश खराब होने वाली हैं सी शोर में और जो कि खाने के लिए फिट नहीं है फिशेस अनफिट फॉर कंजम्पशन है फिशेस दे आर सिंपली ड्राइड इन द बीचेस उनको सुखा दिया जाता है। और अब एज द फिश अनवांटेड हियर द अनकंज्यूम्ड फिश जो है एज दे बिकम ड्राइड इट इज मिक्स्ड विद द ऐश और इस तरीके से जो है एक बहुत ही बेस्ट आइडियल मैन्योर तैयार होगा जिसमें करीबन 5-7% नाइट्रोजन है एंड फॉस्फेट इज ऑल्सो प्रेजेंट। So, ज्यादातर फिशेज जो कि फिश मैन्योर बनाने के लिए यूज की जाती हैं दोज आर द मैक्रेल्स एंड द सार्डिन्स। अब हम बात करेंगे प्रॉन्स के बारे में। जब हम प्रॉन्स को देखते हैं सो द हेड एंड द टेल एंड द शेल इट इज ऑफ नो यूज इट मीन्स इट इज नॉट फॉर द ह्यूमन कंजप्शन। तो इन चीजों को जो सेपरेट किया जाता है और एक प्रॉन पल्प तैयार किया जाएगा एंड द वेस्ट इट इज प्रोड्यूस। और ये जो वेस्ट है यू कैन सी विच इज नॉट यूज बाय द ह्यूमन्स हियर द हेड टेल एंड बॉडी ये जो है फर्दर इट इज गोइंग टू कन्वर्ट इन टू अ मैन्योर जिसमें 5-6% नाइट्रोजन 3-4% फॉस्फेट और कुछ लाइम भी प्रेजेंट है। द नेक्स्ट कम्स द फिश गुआनो। ये जो है
इट इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम द सार्डीन्स विच इज प्रेजेंट ऑन द मलाबार कोस्ट. सो फिशेस को जो है कुक किया जाएगा, फिर उसको प्रेस किया जाएगा सो दैट द ऑयल इज बीन रिमूव्ड. सो ये ज्यादातर फिश ऑयल फैक्ट्रीज में नजर आएगा. और अब जो सॉलिड मैटर बचा है आफ्टर द एक्सट्रैक्शन ऑफ ऑयल, द वेस्ट सब्सटेंस दैट इज द फिश गुआनो, इसमें जो है प्रेजेंट है करीबन 8 to 10% नाइट्रोजन एंड फॉस्फेट अलॉन्ग विद कैल्शियम इज ऑल्सो प्रेजेंट. इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज फिश केक. और फिश गुआनो जो है इट इज मिक्सड विद द सॉइल, और सॉइल के साथ जैसे ही मिक्स होगा द न्यूट्रिएंट कंटेंट ऑफ द सॉइल इज गोइंग टू एनहेंस, जिसकी वजह से जो प्लांट्स है दे आर गोइंग टू ग्रो क्विकली. सो फिश मैन्योर जो है इट इज नोन एज फर्टिलाइजर, जहां पर ज्यादा उसमें प्रोटीन नाइट्रोजन और कैल्शियम फॉस्फोरस भी प्रेजेंट है. अब हम बात करेंगे फिश फिन सूप के बारे में. हियर इट इज वेरी फेमस. सो ज्यादातर शार्क्स की फिन्स का यूज किया जाता है टू प्रिपेयर अ वेरी फैंसी डिश दैट इज द फिन सूप. सो हियर व्हेन वी टॉक अबाउट द फिन्स, कॉर्डल फिन्स जो पीछे की टेल फिन है इसको कभी यूज नहीं किया जाता. हाँ, बाकी के सारे फिन्स को यूज किया जाता है टू मेक द फिश फिन सूप. सो हियर द फिन्स दे आर बीन कट नियर द रूट्स, फिर उसको वॉश किया जाएगा इन सी वाटर, फिर उसको डस्टेड किया जाएगा विद द वुड एश एंड लाइम, एंड देन लेटर इट इज ड्राइड इन द सन और स्मोक, और फिर इस तरीके से एक क्योर्ड प्रोडक्ट तैयार होता है विच इज गोइंग टू बी क्रिस्प एंड ब्रिटल काइंड. हियर शार्क्स, शार्क्स जो है ज्यादातर इट वॉज कंसिडर्ड अनवॉन्टेड बाय कैच, लेकिन अब जो है कुछ ज्यादा ही शार्क को कैप्चर किया जा रहा है स्पेशली फॉर द फिन्स. जैसे कि हियर व्हेन वी टॉक अबाउट द रिनकोडॉन स्पीसीज बास्किंग शार्क, स्पेशली इसको कैप्चर किया जाता है सो दैट द फिन्स इट कुड बी ऑब्टेन्ड. सो फिश फिन सूप जो है वो काफी महंगा होता है, इट इज अबाउट $100 इन US. सो ये जो है इट इज अबाउट 7,447 रुपीज में हेयर द फिश फिन सूप जो है मिलता है. इसका मतलब इट इज वेरी एक्सपेंसिव डिश एंड इट इज सीन इन द हांगकॉन्ग रेस्टोरेंट विच इज वेरी एक्सपेंसिव. नेक्स्ट कम्स द लेडीज पर्स फ्रॉम द फिश स्किन. देयर इज लेडीज पर्स इज ऑल्सो बीन प्रोड्यूस. सो सिंस ओल्ड एज टाइम्स प्रैक्टिसेस इट इज बीन यूज. सो स्किन ऑफ द लार्ज फिशेस को जो है, जैसे कि शार्क है, रेज है, उनको जो है इनकी स्किन को निकाल कर टैन किया जाता है एंड देन हियर इट इज मार्केटेड एज द ऑर्नामेंटल लेदर. सो शार्क का लेदर जो है इट हैज अ वेरी प्लेजेंट, यू कैन से वेरी ब्यूटिफुल प्लीजिंग अपियरेंस डिजाइन इज प्रेजेंट. और ऐसे पर्सेस जो हैं दे आर प्लायबल, मतलब काफ़ी फ्लेक्सिबल होते हैं, ड्यूरेबल होते हैं, मतलब इट कैन विदस्टैंड प्रेशर एंड इट इज़ एम्प्लॉयड इन मैन्युफैक्चर द लेडीज पर्स. हैंडबैग्स बनते हैं, शूज बनते हैं, वॉलेट, टोबैको पर्स, पाउचेस बनते हैं. सो ज़्यादातर फिश जैसे कि कॉड है, सैलमन है, हेलबट है, दीज आर द फिशेज विच स्किन आर रिमूव्ड एंड लेटर इट इज स्टैंड एंड मेड इन टू लेदर. So you can see how attractive the design here it is seen of the fish skin. और उसको जो है dye भी किया जा सकता है whatever desired color you like. फिर उसको tanning किया जाता है और पहले जो है here the skin it is removed from the flesh और उसको salt water that is brine में रखा जाएगा for 24 hours और फिर soak किया जाता है स्किन को, ड्रेन किया जाता है, सॉल्टेड किया जाता है, सोक्ड फिर से किया जाता है सॉल्ट सॉल्यूशन में जिसमें 10% हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो और फिर बाद में ड्रेनिंग के बाद सरफेस में जो भी स्क्रेप्ड है उसको निकाल दिए जाएंगे फ्रॉम द नाइफ. बाय यूजिंग नाइफ द सरफेस इट इज स्क्रेप्ड ऑफ अनवॉन्टेड मटेरियल इज रिमूव्ड और हियर द डेंटिकल्स इज ऑल्सो रिमूव्ड और अब जो है उसको लाइम किया जाएगा, टैन किया जाएगा जिस तरीके से इसे प्रिपेयर किया जाता है. सो इस तरीके से दिस वॉज द बाय प्रोडक्ट्स विच वॉज प्रोड्यूस्ड बाय द फिश. सो हियर द वीडियो एंड्स एंड थैंक यू वेरी मच.